बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पायलोक्लार टेबलेट की। पायलोक्लार 250 टेबलेट और पायलोक्लार 500 टेबलेट, इसके क्या डोज़ है और इसकी ये किस कब और क्यों दी जाती है और ये किन किन इन्फेक्शन में दी जाती है, तो इस वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो पायलोक्लार टेबलेट 250 mg। पायलोक्लार एक क्लेथ्रोमाइसिन फार्मूले में एंटीबायोटिक टेबलेट है जो हाइनोन एक मल्टीनेशनल कंपनी, जिस कंपनी का रूलिंग टेबलेट आते हैं और स्कैम वगैरह आती है, उस कंपनी मल्टीनेशनल कंपनी की ये टेबलेट है। ये 250 mg में और 500 mg में 2 mg में आती है। ये पायलोक्लार टेबलेट गला ख़राब, चेस्ट में इन्फेक्शन हो, नज़ला हो, खांसी हो, ज़ुकाम हो, उसके लिए ये बेहतरीन टेबलेट है। पायलोक्लार टेबलेट गले के इन्फेक्शन के लिए, गले में अगर दाने दाने बन गए हैं, गला पक गया है, गले में दर्द हो रहा है, उसके लिए ये बेहतरीन टेबलेट है। पायलोक्लार टेबलेट चेस्ट इन्फेक्शन जिसकी वजह से नज़ला, ज़ुकाम, बलगमी, खांसी हो, उसके लिए भी ये बेहतरीन टेबलेट है। चेस्ट इन्फेक्शन हो गया हो, गले के अंदर जो सांस वाली नाली है उसके अंदर ज़ख्म हो गए हो, उसके लिए भी ये बेहतरीन टेबलेट है। या फिर अंदरून इन्फेक्शन जिसके अंदर अपने खांसी की वजह से फेफड़ों में थोड़ा दर्द होता है या उसमें इन्फेक्शन हो जाता है या अंदर कोई नलों में इन्फेक्शन हो जाता है, उसके लिए ये बेहतरीन टेबलेट है। उसके पायलोक्लार टेबलेट नज़ला, ज़ुकाम, बुखार या टाइफाइड बुखार हो या मलेरिया बुखार हो, उसके लिए भी एंटीबायोटिक बेहतरीन एंटीबायोटिक है। इसके साथ और भी पेनाडोल वगैरह एंटी एलर्जिक वगैरह देते हैं, लेकिन ये पायलोक्लार एंटीबायोटिक में ये बेहतरीन टेबलेट है। और पायलोक्लार टेबलेट इन्फेक्शन के लिए बेहतरीन टेबलेट है। मसलन यूरिन इन्फेक्शन हो या चोट का कोई इन्फेक्शन हो, जिधर से कोई रगड़ उगड़ आई है या कोई ज़ख़म बन गया है उसका इन्फेक्शन हो, या अल्सर, मैदे का जो इन्फेक्शन होता है, मैदे में अल्सर वगैरह होता है, उसके लिए भी ये बेहतरीन टेबलेट है। उसके साथ आप अगर अल्सर है, आपको मैदे में इन्फेक्शन वगैरह है, तो आप इसके साथ मैदे के ले सकते हैं, स्कैम, रूलिंग, राइजिक, नेक्सम वगैरह ले सकते हैं। या अगर आप इन्फेक्शन दूसरा है, यूरिन इन्फेक्शन है, तो इसके साथ आप ले सकते हैं क्रान मैक्स साशे ले सकते हैं, या क्रैनबेरी, या एक सिरप आता है, लेथ्यूगोन सिरप आता है, सिट्राल का आता है, वो ले सकते हैं। और अगर आपके ज़ख़म के साथ आप इसके साथ आप टेबलेट दर्द की ले सकते हैं अगर दर्द है तो, नहीं तो अगर सोजन है तो सोजन की टेबलेट आती है वो भी ले सकते हैं आप, कैमोरल 4, डेंजन डीएस वगैरह। पायलोक्लार टेबलेट खांसी के लिए ये बेहतरीन टेबलेट है। अगर खांसी नहीं जा रही है, शरबत सारे पिला चुके हैं, हम 3-4 पिला चुके हैं या और टेबलेट खा चुके हैं, तो पायलोक्लार टेबलेट एक एंटीबायोटिक में बेहतरीन है। आप शरबत पिएं, उसके साथ साथ ये सुबह शाम टेबलेट 250 वाली खाएं या 500 वाली खाएं, तो इंशाल्लाह आपको ये फ़र्क देगी। अब बात करते हैं इसके टेबलेट के डोज़ की। डोज़ अगर आपकी एज 10 साल से ऊपर है तो ये आप दे सकते हैं, क्योंकि एंटीबायोटिक होती है, इसलिए कम से कम 10 साल से ऊपर एज होनी चाहिए बच्चे की। 10 साल से 20 साल 25 साल तक है तो 250 वाली एक सुबह एक शाम खा लीजिएगा। अगर 20 साल से ऊपर है, 25 साल, 30 साल, 50 साल जितनी भी है, फिर आप 500 वाली लें, 500 वाली सुबह या शाम लें। अगर कम इन्फेक्शन है तो फिर एक से एक लें, सुबह लें या शाम लें, एक ओडी लें। अगर ज़्यादा है तो फिर बीडी आप ले सकते हैं सुबह शाम, और पानी के साथ लेनी है ये टेबलेट, सुबह शाम लें, इंशाल्लाह आपको फ़र्क देगी। पायलोक्लार 250 और 500।